अडरिये को बकरियों की तरह पानी पीता देख बंजारा अपनी पत्नी से कहता है, ये देखो इस हरामखोर को, ये बकरी की औलाद है। बंजारे की बात पर बंजारन बोली, नहीं स्वामी, औलाद तो इंसान की ही है। बंजारे ने फिर से वही शब्द दोहराए, नहीं, ये हरामखोर तो बकरी की ही औलाद है। बंजारन बोली, नहीं स्वामी, औलाद तो इंसान की ही है, बस संगत का फर्क है। इस प्रकार बंजारा 3 बार उसे बकरी की औलाद बताता है और बंजारन भी तीनों बार उसे इंसान की औलाद बताती है। अपनी बात को बार बार काटे जाने से बंजारे को अपनी नवविवाहिता पत्नी पर बहुत अधिक गुस्सा आया। गुस्से से लाल पीला होता हुआ बंजारा बोला, हम विवाह के पश्चात अपने घर तक भी नहीं पहुंचे हैं और तुम अभी से मेरी बात को काट रही हो। आगे कैसे मेरा घर बसाओगी? मैं तुमसे रिश्ता तोड़ता हूँ, जहाँ जाना हो जाओ, पर मेरे घर मत आना। अगर तुम मेरे घर पर दिख गई तो याद रखना मेरी तलवार और तुम्हारा सिर होगा। आखिरकार रहीश बंजारा अपनी औकात दिखा देता है और अपनी नवविवाहिता पत्नी यानी बंजारन को वही छोड़कर घोड़े पर सवार हुआ और वहां से चलता बना। बेचारी बंजारी के ऊपर तो जैसे दुखों का पहाड़ टूट पड़ा था। सब कुछ इतना जल्द हुआ, वो हैरान थी कि उसके साथ ये आखिर हुआ तो हुआ क्या। बंजारन का रुदन फूट पड़ता है। उसके दर्दनाक रुदन का स्वर जब उस बकरियां चराने वाले लड़के ने सुना तो वो हैरानी से उसके पास आया और उसके रोने का कारण पूछा। बंजारन ने मन ही मन विचार किया कि वो अब अपने पिता के घर लौटकर नहीं जाएगी, और जाती भी तो किस मुंह से और क्या बताती अपने घर और गांव वालों को। उस बकरी चराने वाले भोले लड़के ने हैरानी के साथ एक बार फिर बंजारन से रोने का कारण पूछा। दरअसल जब वो अपनी बकरियों के साथ उनकी तरह पानी पीने में मग्न था, तब उस बेचारे को नहीं मालूम था कि उससे कुछ ही दूरी पर बंजारन अपने पति के साथ उसके बारे में ही बात कर रही थी। इसलिए जब उसकी नजर इस जंगल बियाबान में एक ऐसी अकेली रोती हुई स्त्री पर गई जो शादी के जोड़े में थी, तो उसकी हैरानी का कोई ठिकाना नहीं था। उस भोले चरवाहे ने जब तीसरी बार सिसक रही बंजारन से उसके रोने का कारण पूछा, तो बंजारन ने मन ही मन विचार कर एक योजना बनाई और अपने उस दुष्ट रहीश बंजारे पति को सबक सिखाने का निर्णय लिया। पर बंजारन जो सोच रही थी उसकी राह आसान नहीं थी। आखिरकार उसने बहते नेत्रों के साथ अपनी चुप्पी तोड़ी और उस भोले चरवाहे से बोली,